बहुत अधिक दिनों से खांसी हो, ठीक नहीं हो रहा हो तो बायोकॉफ मिंट इस्तेमाल करें और फिर अपने खांसी को जल्द से जल्द ठीक करें और अपने आप को सेहत में पुराना से पुराना खांसी 2 से 3 दिन के अंदर अंदर ये सिरप आपको ठीक कर सकता है। कैसा भी खांसी हो, सर्दी हो, आप पूरी परेशान हो, बायोकॉफ मिंट एजिथ्रोमाइसिन टैबलेट 250 या 500 पर रोज़ एक गोली, इसके साथ ओमना कोटिन टैबलेट लेकर और आप सुबह शाम दोनों टाइम ओमना कोटिन 10 ml के सिरप सुबह शाम। अगर इसका पूरा वीडियो देखना चाहते हैं तो चैनल पर है, आप अवश्य जाकर देखें, चैनल को सब्सक्राइब करें।